जो इंसान जरूरत से ज्यादा बोलता है वो अक्सर अपनी अहमियत साबित करने में लगा होता है। जो हर बात में मजाक करता है वो अंदर से बहुत गंभीर और सतर्क होता है। जो आंखों से नजर मिलाने से बचता है वो अक्सर कुछ छिपा रहा होता है या असहज होता है। जो हमेशा आकर्षक कपड़े पहनता है वो ध्यान का केंद्र बनना पसंद करता है। जो कम बोलकर ज्यादा सुनता है वही सबसे ज्यादा समझदार होता है। जो हर बात पर तुरंत प्रतिक्रिया नहीं देता वो अपने इमोशंस पर कंट्रोल रखता है।